क्या आपने कभी एक अजीब सी गूंज सुनी है जो सबको सुनाई नहीं देती? इसे कहते हैं द हम। एक लो फ्रीक्वेंसी साउंड जो दुनिया के अलग अलग हिस्सों में लोग महसूस करते हैं। यूके, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और हाँ, इंडिया में भी। कुछ लोग कहते हैं ये फैक्ट्रीज का नॉइज है, लेकिन कुछ साइंटिस्ट्स मानते हैं कि ये हमारे दिमाग का इल्यूजन हो सकता है। सबसे स्कैरी बात, माइक्रोफोन से साउंड को रिकॉर्ड नहीं कर पाते। तो क्या ये रियल है या सिर्फ इमेजिनेशन? क्या आपने द हम सुना है? कमेंट करो यस या नो।